أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم صل وسلم وزد وبارك على صاحب الدعوة النبوية والصولة الحيدرية والعصمة الفاطمية والحلم الحسنية والشجاعة الحسينية والعبادة السجادية والمعاصر الباقرية والآثار الجعفرية والعلوم الكاظمية والحجج الرضوية والجود التقوية والنقاوة النقوية والهيبة العسكرية والغيبة الإلهية القائم بالحق وبالقاسم مصطفى والمحمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتاب المبين وهو أصدق الصادقين وقوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم إن أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر بر محمد آل محمد صلوات آغاز کلام پروردگار کی حمد و ثنا سے جو تمام تعریف و تمجید کا حقدار وہ رب عظیم جو ہمارا تنہائیوں کا مونس ہمارا مددگار وہ کریم پروردگار کہ جو ہم جیسے ذروں کو ہم جیسے خاکی کو ہماری حیات میں ہمارے گناہ و نافرمانی کے باوجود مہلت بخشنے والا اس کی رحمت کی اس سے عظیم دلیل نہیں کہ ہمارا خاکی پیکر روز بروز نئے نئے گناہوں کے دلدل میں ملوث ہو رہا ہو اور وہ ہماری حیات پر اپنی نعمتیں رواں رکھتا ہو اور اس نے ہمارے وجود کو بہت مقام و منزلت عطا کیا کہ دربار اہل بیت میں پہنچنے کا شرف بخشا بس اس کی قدردانی کرتے ہوئے کچھ جملات کا سہارا لیتے ہوئے مجھے اپنی منزل پر پہنچنا ہے لیکن درمیان میں چاہوں گی تھوڑی سی گزارش ہے کہ آنے جانے والے لوگ تھوڑے سا فرش عزا کے احترام کو باقی رکھیں تاکہ ہم بیٹھ کر فرش پر جو حق ہے اس کا حق ادا کر سکیں شہزادی کونین کو پرسا دینے آئے ہیں یہ افراتفری کا ماحول ہوگا تو ہم پرسا نہیں دے پائیں گے وقت دے رہے ہیں تو ایسا دیا جائے کہ جس سے ہمیں کچھ مل سکے شہزادی کونین بہت امید سے ہر فرش پر آتی ہیں بہت آرزوئیں لے کر آتی ہیں کہ میرے چاہنے والے میرے عزادار پرسا لینے آ رہے ہیں اور اگر اس ماحول میں ہم بیٹھیں گے تو ہمارا بھی ذہن یہاں توجہ نہیں حاصل کر پائے گا اس لیے تھوڑی سی گزارش اور میں مختصر جملات کے ساتھ مجھے معلوم ہے کہ آپ صبح سے بیٹھے اور ایک کے بعد ایک مجلسوں کا سلسلہ ہے تھکن ہو جایا کرتی ہے لیکن میں ہمیشہ اپنے بزرگ اساتذہ سے سنا ہوا جملہ کہ عزادار وہ ہوتا ہے جس کے لیے تھکنا کہنا اس کی توہین ہے ہم اس کے ماننے والے ہیں جو زمانے کا امام ہے جو زمانے پہ قبضہ رکھتا ہے کہ ہم زمانے کو بتاتے ہیں کہ دیکھو تم چاہے جس منزل پر ہو تمہارا جو بھی حال ہو ہم اس کے ماننے والے ہیں کہ جس پر زمانے اثر نہیں کیا کرتے ہم زمانے کو اپنی محبتوں کی مثال دے کر بتاتے ہیں کہ ہم امام وقت اور امام زمانہ کے ماننے والے ہیں ور محمد اور بس تھوڑی سی توجہ سورہ کریم جس کے تلاوت کا شرف حاصل کیا بہت ہی مشہور و معروف سورہ ہمارے یہاں چھوٹے چھوٹے بچوں کو بھی حفظ ہوتا ہے بارہا اپنے مجلسوں محفلوں تقاریروں میں اس کے حوالے سے ذکر سنا ہوگا لیکن اعجاز قرآن ہی یہی ہے کہ ہم زندگی بھر قرآن کی آیات کو پڑھتے رہیں گے لیکن ہر مرتبہ ایک الگ ہدایت اور ایک الگ روشنی ہمیں وہ دے کر جائے گی فرق صرف اتنا ہے کہ اس روشنی کو اس ہدایت کو ہمیں پہچاننا ہے
और गुफ्तगू का आगाज़ करने से पहले बस दो चार जुमले तमहीदी तौर पर मैं बांधना चाहूँगी और फिर मैं अपनी मंजिल पर, कि कुरान का कलाम बहुत मरतबा ऐसा होता है कि हम आयात कुरानी सुनते हैं जाकर जाकरा जिक्र करने वाले से लग, और जैसे ही सुना इतनी मशहूर आयात होती हैं कि लगता है कि अच्छा मफहूम समझ में आ गया कि इस मौजू पर इनकी मजलिस है। अब हमारा जहन चाहे जहाँ टहले कि बहुत पुराना मौजू है, ये तो हमेशा सुनते रहते हैं कितनी मजलिसों में, कम से कम साल में सवा दो महीना जब अज़ाए हुसैनी हुआ करते हैं, फर्श अज़ाए हुसैनी बिछाया करते हैं, तो बारहा कितनी आयात होती हैं जो तकरारी हुआ करती हैं, और हम ये सोचते हैं कि हमें सब समझ में आ गया, इस आयत के हवाले से तो बहुत हमें आता है। मैं भी दर अहले बैत की तालिबे इल्मा हूँ कि परवरदगार हमें तौफीक दे कि हम इस दर से इल्म व मारफत हासिल कर सकें और अपने आप को वाकई बेहतरीन कनीज़ ज़हरा बना सकें। अगर हमसे बुज़ुर्ग बाला जिसका इल्म हमसे ज़्यादा हो वो कलाम कर रहा हो तो ज़रूरी नहीं कि हमें सारी चीज़ें समझ में आ ही जाएं। मैंने कहा तमहीद में बांध रही हूँ ताकि मैं अपनी मंजिल तक आसानी से पहुँच सकूँ, अगरचे वक्त मुख्तसर है और मुख्तसर से वक्त में मुझे अपनी मंजिल पर पहुँचना है कलाम को मुकम्मल करते हुए। फ़र्ज़ कर ले घर में छोटे बच्चे बात कर रहे हों, दो चार बच्चे बैठे बात कर रहे हों, तो घर के बुज़ुर्ग तवज्जो नहीं देते, भाई कर रहे होंगे, बच्चे हैं, बच्चे गाना गुफ्तगू होगी, कोई तवज्जो नहीं है कि क्या बात है। लेकिन अगर वहीं चार नौजवान जवान किस्म के संजीदा अफराद गुफ्तगू कर रहे हों तो हमारी तवज्जो एक मरता ज़रूर खींचेगी कि आखिर क्या बात है, क्या जिक्र हो रहा है कि लोग बैठे हैं तस्करा कर रहे हैं, हम भी मालूम करें कि क्या है। और थोड़ा सा ऊपर जाइए, बुज़ुर्ग अफराद हों, मोहतरम हस्तियाँ बैठ कर किसी चीज़ का तस्करा कर रही हों तो हमारी तवज्जो थोड़ी सी और खींचती है कि आखिर मौजू क्या है, मामला क्या है कि ये बैठ के आपस में बहस व मुबाहिसा और तस्करा हो रहा है। और मैं थोड़ा सा सादा करते हुए बस मैं अपनी मंजिल पर बहुत जल्दी जल्दी इंशाल्लाह कि वही अगर कलाम एक मौलाना एक जाकिर मेंबर से कर रहा हो, एक आलम दीन कर रहा हो, मेरे जैसा नहीं आलम दीन, एक आलम दीन कर रहा हो तो इंसान और मुतवज्जो होता है कि भाई आलम दीन है तो इसकी बात में कुछ तो हमें दीन और मारफत परवरदगार मिलेगा, इस हवाले से बंदा थोड़ा सा और सुनने की कोशिश करता है। जैसे बात करने वाले होते हैं वैसे ही हमारी तवज्जो हुआ करती है, वैसे ही हमारी ज़हनियत उस तरफ मुतवज्जो हुआ करती है। और ऊपर अगर फ़र्ज़ कर लिया आलम दीन नहीं, कोई मरजे वक्त कोई मुज्तहिद वली फ़कीह कुछ कह रहा हो, अभी तक हम तवज्जो कर रहे थे, ध्यान दे रहे थे जैसा करने वाला था, लेकिन अब मंजिल वो है कि कोई वली फ़कीह कोई मरजा कोई मुज्तहिद जिक्र कर रहा है तो अब वहाँ तवज्जो नहीं बल्कि हुक्म की मंजिल आ गई, हमें मानना ही है सुनना ही है। यानी जैसा कलाम करने वाला होता है वैसे ही सुनने वाले की तवज्जो हुआ करती है। कलाम यहाँ जिसको सरनामे कलाम बनाया हमारे जैसे आम का नहीं है, पूरी कायनात आलमीन के परवरदिगार का कलाम है जो सदियों से किताब आ रही है और क़यामत तक के लिए एजाज है। ये कलाम के फ़िक्रे वहाँ के हैं, सूरह कौसर पहचाना हुआ सूरा सुन के ये नहीं कि बड़ा हमें समझ में आ गया, अब मैं बहुत आसान कर रही हूँ अपनी गुफ्तगू को कि हम किस चीज़ को कितना समझ पाते हैं। मैंने एक जुमला कहा था कि जो हमसे ज़्यादा इल्म रखता हो ज़रूरी नहीं है कि उसकी बात को हम बयान ही पूरी तरह से मुकम्मल हर जाविये और गोशिये से समझ पाए, थोड़ा सा मुहाल और मुश्किल चीज़ है। फ़र्ज़ कर ले एक छोटे से बच्चे ने बोलना शुरू किया तो बुज़ुर्ग समझ जाते हैं कि कहना क्या चाह रहा है। या और सादा करूँ मैं कलाम को, क्लास में एक बच्चे ने बोलना शुरू किया, उस्ताद ने एक सवाल किया, बच्चे ने जवाब देना शुरू किया, वो सवाल का जवाब मुकम्मल नहीं कर पाया लेकिन उस्ताद और टीचर को मालूम हो गया कि ये सही ट्रैक पर है या गलत मंजिल पर है।
ये सही बता रहा है या गलत बता रहा है, उसका जवाब मुकम्मल करने से पहले उस्ताद समझ गया कि ये कहना क्या चाह रहा है, इसका जवाब सही या गलत। क्यों? क्योंकि इससे ज़्यादा इल्म उसके पास है। लेकिन कभी कभी ऐसा होता है कि हमारा बराबर वाला कलाम कर रहा होता है, कभी हमें समझ में आता है और कभी समझ में नहीं आता। अक्सर हो सकता हो समझ में आ जाए, भाई हमारे बराबर का इल्म रखता है, जो कहना चाह रहा समझाना चाह रहा है हमें समझ में आ गया। होता ये, कभी हो सकता है उसकी बात मुकम्मल करने से पहले समझ में आ जाए, कभी मुकम्मल होने के बाद समझ में आए और कभी ना भी समझ में आए, कई सारे जावी होते हैं। लेकिन जो हमसे ज़्यादा इल्म रखता हो उसकी बात को बेय नहीं, मैं बस अपनी मंजिल पर पहुंच गई जिसके लिए मैंने पूरी तमहीद बांधी, उसकी बात को बेय नहीं समझ पाना, जिनके पास उसके मुकाबल में इल्म कम है, ज़रा मुहाल चीज़ है। कि एक मिसाल से मैं साबित करूँ और अपनी मंजिल पर, समंद्र दरिया माशाल्लाह से मोमिनीन मौजूद है, सब जानते हैं, सब पहचानते हैं, बहुत वसी और अरीज हुआ करता है, बहुत गहरा और अमीक हुआ करता है। छोटा सा बच्चा अगर समंद्र में साहिल में जाए, पहली बात तो ये कि उसको ज़्यादा अंदर जाने की इजाज़त नहीं मिलेगी, दो चार कदम साहिल में पानी पर ज़रा से जाने की इजाज़त मिली और साहिल पर सीप और इस तरह की चीज़ें हुआ करती हैं समंदर के किनारे। बच्चा दो चार कदम जितनी उसकी सलाहियत थी उतना गया, मैं थोड़ा सा तवज्जो चाहूँगी और बस मैं अपनी मंजिल पर। छोटा सा बच्चा अभी जो चलना जिसने शुरू किया है वो दरिया के किनारे, समंदर के किनारे साहिल पर गया, जितनी उसकी सलाहियत थी बस उतना ही जाएगा, उसको बहुत ज़्यादा जाने की इजाज़त भी नहीं है कि अपने आप को महफूज भी नहीं कर पाएगा पानी के बहाव में। जितना गया उसको कुछ सीप मिले और वो लेकर आया और आकर कहे, बुज़ुर्ग मौजूद हैं और मुझे मालूम है मुझसे बेहतर जानने वाले साहिबान इल्म मौजूद हैं, उनके सामने बस सवाल करूंगी ताकि मैं अपनी मंजिल को रोशन कर सकूं। बच्चा सीप लेकर आया और हाथ खोला, कहा देखो समंदर में ये है। क्या समंदर में सिर्फ यही है? नहीं, तुम्हारी सलाहियत यहाँ तक की थी इसलिए तुमको ये मिला। कोई गोताखोर उतरे, थोड़ा सा और गहराई में पहुंचा, कुछ और समंदर से लेकर आया, कहे समंदर में बस ये है, तो दुनिया ताज्जुब करेगी, हंसेगी कि तुम्हारी सलाहियत इतनी थी कि तुमने यहाँ से इतना समेटा। वगरना समंदर में सिर्फ इतना नहीं है, समंदर तो इतना वसी और अरीज है, भले इंसान ने इतनी तरक्की कर ली हो कि चांद पर कदम पहुंच गए हैं, लेकिन आज भी ये इंसान कासर और मजबूर है समंदर की गहराई और वसत और उसकी अरीजियत को समेट दे कि कितना गहरा और कितना वसी है। इंसान ने इतनी तरक्की नहीं की है कि बता सके। वो तक और नहीं, आज की नई टेक्नोलॉजी में जाइए, नई नई मशीनें सबमरीन वगैरह उनके हवाले से और गहराई में जाइए, वहाँ से कुछ और हीरे मोती मूंगे लेकर आइए और कहें कि समंदर में बस ये है, तब भी दुनिया हंसेगी। तुम्हारी तवानाई इतनी थी, जहाँ तक तुम पहुँचे वहाँ से लेकर आए इतना। कोई नहीं कह सकता कि समंदर में सिर्फ इतना है। जब बंदा समंदर को नहीं समझ पा रहा है, समंदर में मौजूद चीज़ों का अंदाज़ा नहीं लगा पा रहा है, तो कहाँ समंदर के परवरदगार के कलाम का अंदाज़ा लगा लेना कि हमें समझ में आ गया। जब बंदा समंदर को नहीं समेट पा रहा है, समझ पा रहा है, तो कहाँ जो मालिक है उसका, खालिक है उसका कलाम हो और हम एक बार सुने वो कह दें कि समझ में आ गया। ये मुहाल है, ये नामुमकिन है। हम तो सिर्फ सवा दो महीना फर्श पर बैठते हैं, पूरे साल भी अगर दरे अहले बैत के दरबार में इल्मी बज में सब पर बैठे रह जाएं और उसके बाद भी कहें कि हमें समझ में आ गया, तो भी हम पर दुनिया हंसेगी। कयामत तक के लिए ये कलाम मौजज़ा है। जिसकी जितनी सलाहियत होती है वो उतना समझता है। बच्चे में जितनी सलाहियत थी उसने उतना हासिल किया,
नई टेक्नोलॉजी में जितनी सलाहियत थी उसने उतना हासिल किया। अब हमारे नफ्सों में, हमारी फिक्रों में, हमारी अकलों में, हमारे किरदार में, हमारे जहनों में जितनी सलाहियत होगी कुरान से हम उतना ही अर्ज़ करेंगे, कलाम मासूमीन किरदार मासूमीन से उतना ही हम हासिल करेंगे। और अगर हासिल नहीं हो पा रहा है तो कमी वहाँ नहीं है, कमी हमारे किरदार में है कि हमें और बुलंद बनाना है और उसे वसी और अज़ीज़ बनाना है और अमीक बनाना है ताकि इधर को जुमलात कुरान हमारे समाअत तक पहुँचे और हमारा दिल मुतमईन और पुरसकून हो जाए। बर मोहम्मद आल मोहम्मद सलाम। और फिर आखिरी मिसाल, और मैं अपने मौजू पर, मैंने कहा जिसकी जितनी सलाहियत होती है वो चीज़ों को उस एतबार से दर्क करता है, महसूस करता है, समझता है। कुरान की सबसे मशहूर आयत, थोड़ा सा साथ दीजिए, मेरा मानना ये है कि सामीन जब साथ देते हैं तो मजलिस का माहौल हल्का हुआ करता है, थोड़ा सा लुत्फ बढ़ता है, फिर आपको भी जहन में ज़्यादा दिनों तक चीज़ें याद रहती हैं, खाली सुनकर गुजरते हैं तो बहुत सारी चीज़ें निकल जाया करती हैं। थोड़ा सा साथ दीजिए ताकि माहौल हल्का और मैं आसानी से अपनी मंजिल पर पहुँच सकूँ। और मुझसे बेहतर जानने वाले मौजूद हैं, सब छोटी बहनों के लिए सवाल, कुरान की सबसे मशहूर आयत कौन सी है जो बहुत ज़्यादा कसरत से पढ़ी जाती है? अब तक तो माशाल्लाह सबका जवाब आ जाना चाहिए था। कुरान की सबसे ज़्यादा रवा दवा, सबसे ज़्यादा मशहूर आयत, वैसे भी तो बहुत सारी आयात हैं लेकिन जो कसरत से सबसे ज़्यादा पढ़ी जाती है, जिसकी तलावत होती है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हर मंजिल पर उठते बैठते बंदा इसका तज़किरा करता है। इतनी मर्तबा पढ़ी हुई आयत है कि इसके तर्जुमे से हमारे यहाँ बच्चे भी आशनाई रखते हैं, थोड़ा सा बाशऊर होते हैं वो भी आशनाई रखते हैं कि इसका मतलब क्या होता है। जब इसका तर्जुमा पूछा जाए तो जब हम तिलावत करते हैं बिस्मिल्लाह के, तुम्हारे जहन में ये गुज़रता है, शुरू करती हूँ अल्लाह के नाम से जो बहुत मेहरबान है, बहुत ज़्यादा रहीम है, वो सबसे ज़्यादा रहम करने वाला है, हमारे जहन में गुज़रता है और अपने काम में हम मसरूफ़ हो जाते हैं। हमारी सलाहियत, हमारे इल्म इतना ही था कि हम इतना ही समझ पाए, लेकिन इसी आयत पर जब कोई साहिब इल्म बहस करता है, इसी आयत करीमा पर जब कोई साहिब इल्म कलाम करना शुरू करता है तो पूरी शब गुजर जाती है और गुफ्तगू मुकम्मल नहीं हो पाती है। तारीख का बहुत मशहूर वाकया, बहुत हसीन वाक़ कहने की ज़रूरत नहीं, मुझे मालूम है बुज़ुर्ग पहुंच गए वहाँ पर, सिर्फ इशारतन मैं अर्ज़ कर रही हूँ कि जब मौलाए कायनात ने तफसीर शुरू की थी सूरह हम्द की, पूरी शब गुजर गई, सुबह करीब आई, तफसीर बंद की कि सुबह की नमाज का वक्त है। इब्ने अब्बास इस्लाम के बहुत मशहूर रावियों में से, बहुत मोतबर रावियों में से सवाल किया, या अबुल हसन सूरह की तफसीर मुकम्मल हो गई? रावी हैं, लिखते थे, तक उन्हीं लोगों के वसीले से हम तक आज इस्लाम पहुंचा है, उन्होंने इतनी मेहनत की है तो आज हम तक इस्लाम इस सूरत में पहुंचा है। कब मुकम्मल हो गई? तो मैं मुकम्मल लिख दूं ताकि आइंदा को दिया जा सके कि ये सूरह हम की तफसीर है। मौला मुस्कुराए, कहा इब्ने अब्बास क्या कह रहे हो, सूरह हम की तफसीर कहाँ, अभी तो बिस्मिल्लाह की तफसीर भी मुकम्मल नहीं हो पाई। हम जैसा जब बिस्मिल्लाह पढ़ता है तो लम्हे में उसे ख़त्म कर दिया करता है, ये हमारी सलाहियत है, लेकिन अगर उसी पर साहिब इल्म गुफ्तगू करता है तो पूरी शब कम पड़ जाया करती है, पूरी शब उस पर जिक्र के लिए कम पड़ जाया करती है। और हम बहुत आसानी से कह देते हैं कि हमें कलाम मासूमीन, हमें कलाम परवरदगार समझ में आ गया कि इसका मतलब क्या था, इसका मफहूम क्या था, नहीं पहुंच पाए हम अभी वहाँ जहाँ परवरदगार हमें ले जाना चाह रहा है। सूरह कौसर हमने बारहा पढ़ा, जिसे मैंने सरनामे कलाम बुलाया, ज़िंदगी में हर रोज़ कितनी मर्तबा पढ़ने वाला सूरह, कितनी मर्तबा तिलावत की हमने उसकी, क्या समझा, बहुत जाना तुमने, ये पहचाना कि परवरदगार ने इसे खातमुल मुरसलीन के लिए शान, उनकी शान में नाजिल किया। जनाब फातिमा से मंसूब सूरह कौसर, और हमने पढ़ा और ख़त्म हो गया कि इसमें रसूल को परवरदगार ने कहा कि परवरदगार आपको खैर ही खैर अता कर रहा है। बस मैं अपनी मंजिल पर
مختصر کرتے ہوئے، اور آج شہزادی کا روز ہے، ان کے حوالے سے چاہوں گی ہم سب کا نزانے شہزادی کونین کچھ ایسے گوہرے نایاب آپ صبح سے بے شک بہت قیمتی نایاب سمیٹ رہے ہیں، اور انشاءاللہ آگے بھی مجلسوں کا سلسلہ ہے، مجھ سے بہتر بیان کرنے والے موجود ہیں جہاں سے ہمیں سمیٹنا ہے، لیکن بس میں ہر فرش پر کہتی ہوں اور کہنا چاہوں گی کہ یہ دربار جو فرش اہل بیت کے نام سے بچھتا ہے، اسے مصلے سے کم کبھی نہ سمجھیے گا۔ جب ہم مصلے پر بیٹھتے ہیں، جو اس کی مقام و منزلت اور عظمت محسوس کرتے ہیں، دل کو سکون ہوتا ہے مصلے پر بیٹھ کر۔ اس فرش کو بھی ایسا بنانا ہے کہ یہاں ہم بیٹھے تو ساری مشکلات ہماری پیچھے ہو جائیں، دل مطمئن ہو، اور یہ سوچ کر کہ ہم اس کے دربار میں بیٹھ رہے ہیں کہ جہاں بندہ ایک روٹی کا سوال کرتا ہے تو اونٹوں کی قطار لے کر جاتا ہے، اور ہم تو ان کے ماننے والے، ان کے چاہنے والے، اگر ہم ان کے ہاتھ دربار سے خالی ہاتھ اٹھ گئے تو ہمارے لیے اس سے بڑی بدقسمتی کچھ اور نہیں ہوگی۔ بس پروردگار، یہ صبح سے شب ہم نے منسوب کیا، اپنے قیمتی وقتوں میں سے ہم نے وقت نکالا، ہمیں توفیق دینا کہ ان ایام میں فاطمیہ بہت عظمت اور برکت سمیٹے ہوئے یہ دن ہیں، بالخصوص یہ تین روز پورے سال پر بہت بھاری ہیں۔ جتنی دعائیں مانگنی ہو مانگ لیجئے، پوری دنیا ایک منجی کا انتظار کر رہی ہے، نجات دینے والے کا انتظار کر رہی ہے، ہم اور آپ بھی پلکیں بچھائے، لوگ الگ الگ نام سے، الگ الگ کیفیات سے اس کا انتظار کر رہے ہیں کہ ایک آئے گا جو دنیا کو عدل و انصاف سے بھرے گا، عدالت کا پرچم نصب کرے گا، مظلوموں کو ان کا حق ملے گا، ظالموں کو ان کے سزا تک، کیفر کردار تک پہنچایا جائے گا۔ ہم سب پلکیں بچھا کر انتظار کر رہے ہیں، لیکن جب اس کے دروازے پر آتے ہیں تو وہ بھی آواز دیتا ہے، بنت رسول میرے لیے اسوہ ہے، میرے لیے نمونہ ہے، میں ان سے مانگتا ہوں اپنی حفاظت، اپنا رزق، اپنے لیے خیر و برکت ان سے میں طلب کرتا ہوں۔ بہت حسین، بہت خوبصورت اور بہت بہترین لمحات پروردگار نے ہمیں عطا کیے ہیں، اس سے پہلے کہ یہ ہماری سرگوشیوں کے نظر ہو جائیں، اس سے پہلے کہ یہ ہمارے آمد و رفت کے نظر ہو جائیں، ان برکتوں کو ہمیں سمیٹنا ہے تاکہ ان سے ہم کچھ حاصل کر سکیں۔ اور بس میں اپنی منزل کے طرف، خالق کائنات نے سورہ اتارا اور دنیا کو شان ختم الانبیاء کی طرف بتایا کہ دیکھو اسے عام نہ سمجھنا، تم جسے ابتر کہہ رہے ہو وہ زمانے میں وہ ہے کہ تم رہو یا نہ رہو، لیکن یہ ان کا ذکر، ان کی نسلیں ہمیشہ باقی رہیں گی۔ پروردگار نے جب ہدایت کے سلسلے کو منزل کمال تک پہنچانا چاہا، اس نے تسلسل ہدایت کو جب مکمل کرنا چاہا اور اس کڑی کو جب حسن و جمال دیا، تو اس کا نام اس نے فاطمہ رکھا، کہ اگر انبیاء کے صفات دیکھنی ہے، آئمہ کے صفات دیکھنی ہے، تو آ جانا در زہرا پر، سب کچھ مل جائے گا۔ کبھی ستارہ در پہ سجدہ کر کے بتا رہا ہے کہ ان کی رفعتوں کو عام نہ سمجھنا، کبھی فرشتے گداگیری کر کے سوکھی روٹیاں لے جا کر بتا رہے ہیں کہ تم جنت کے غذا کے طلب کرتے ہو، ہم ان کے ہاتھ کی روٹیوں کے طلبگار ہیں، انہیں عام نہ سمجھنا۔ کبھی سردار انبیاء ام ابیہا کہہ کر مخاطب کر کے بتا رہا ہو، اسے عام نہ سمجھنا۔ اگر سردار انبیاء ام ابیہا کہہ رہا ہے تو بے شک یہ بہت عظیم مرتبہ رکھنے والی شہزادی ہے۔ زمانہ جسے کل ایمان کہہ کر پکارتا ہو اپنے ایمان کی حفاظت کے لیے، کل ایمان کا ایمان بھی اس ذات سے مکمل ہو رہا ہے۔ ہم سب، پوری کائنات جنت کی طلب رکھتی ہے، تو جوانہ نے جنت کے آگے ہاتھ جوڑتے ہیں کہ آقا حسنین ہمیں جنت میں جگہ دے دیجئے، لیکن جوانہ نے جنت کی جنت بھی اس کے قدموں تلے سمٹ جایا کرتی ہے، اس کا نام ہے فاطمہ۔ پروردگار کے کام بندوں سے ذرا جدا ہوا کرتے ہیں، طریقے ذرا نرالے ہوا کرتے ہیں اس کے، ہمارا کام کرنے کا طریقہ کچھ اور ہوتا ہے، اس کا کام کرنے کا طریقہ کچھ اور ہوا کرتا ہے۔ دعا
दुनिया जिस रास्ते पर चलती है और सीखती है, परवरदिगार अपने निज़ाम के लिए नया रास्ता पैदा करता है, बनाता है, और उस रास्ते को मोजज़ा कहा करता है। दुनिया अपने काम करती है, दुनिया के काम अबतर कहलाते हैं, और परवरदिगार का काम कौसर कहलाता है। एक शहजादी कौनैन के लिए मिलजुल कर इत्तेहादी बलंतर सलावत का जिक्र कर दें। बस इसको ये पीछे करिए तो रुक जाएगा। डंडा पीछे आगे करो। वक्त बहुत मुख्तसर है, और इस उम्मीद के साथ कि इस बहर बैकरा से, इस शजर रहमत से, इस दरियाए रहमत से, समंदर रहमत से हमें कुछ तो समेटता है, और वक्त मुख्तसर है, और बहुत मुख्तसर करके मैं अपनी मंजिल पर जाना चाह रही हूँ। परवरदिगार के काम बंदों से निराले होते हैं, वो अपने कामों के लिए नए रास्ते निकाल दिया करता है, जिसको ज़माना मोजज़ा और एजाज़ कहा करता है। खाने खुदा को, अल्लाह के घर को गिराने के लिए हाथियों का लश्कर तैयार किया गया। तारीख के वाक़यात सबको याद होंगे इंशाल्लाह, सबके जहन में हमारे यहाँ बचपन से वाक़यात सिखाए जाते हैं कि अबरहा का लश्कर, हाथियों का लश्कर आया था खाने परवरदिगार को गिराने। मुझे तफसील नहीं करना, मैं सिर्फ अपनी मंजिल पर जा रही हूँ। अल्लाह के घर को गिराने के लिए हाथियों का लश्कर इकट्ठा किया गया। अल्लाह चाहता हाथी के मुकाबले में हाथी भेज सकता था। हमारा मिजाज तो ये कहता है जैसे को तैसा, तुम एक ईंट मारोगे हम दो मारेंगे, तुम्हारे पास इतनी ताकत है उससे हम दुगनी बढ़ा कर देंगे। लेकिन तारीख के जब औराक को पलटते हैं तो सुनहरे अल्फाज में कुछ और दिखता है। हाथी के मुकाबले में अल्लाह साथ दीजिए मेरा ताकि मैं अपनी मंजिल पर पहुंच सकूं। हाथी के मुकाबले में अल्लाह मुख्तसर से, कमज़ोर से परिंदे को भेज रहा है जो मुट्ठी में सिमट जाता है। चाहता तो हाथी के मुकाबले में हाथी या उससे बेहतर भेज सकता था। परवरदिगार तेरे निज़ाम, तेरे कानून हमारे जैसे नाकिस अक्ल वाले, अदना शऊर वाले के समझ में आ जाए ये नामुमकिन है। समझा हमें इस फर्श का सदका, ताकि दीन को, इस्लाम को, शरीयत को, मज़हब को आसानी से हम समझ सकें, उम्र पैरा हो सके। अल्लाह अगर हाथी के मुकाबले में हाथी को भेज देता तो दुनिया कहती है अल्लाह ने हाथी की ताकत को तस्लीम कर लिया, फिर वो खुदा ही क्या रह जाता, फिर वो खुदा कादिर मुतलक कहाँ रह जाता। कादिर का मतलब कि जिस चीज़ में चाहे तवानाई रखता है, हर चीज़ पर कुदरत रखता है, चश्मे ज़दन में दुनिया फैलाता है तो चश्मे ज़दन में समेटने की भी ताकत रखता है। अगर हाथी के मुकाबले में हाथी भेजता तो गोया अल्लाह ने हाथी की ताकत को तस्लीम कर लिया कि हाँ ये बहुत ताकतवर है तो इसको ताकत ही हरा सकती है। लेकिन मैंने एक जुमला कहा कि अल्लाह के काम बंदों से जुदा हुआ करते हैं। दुनिया के जानवरों में कवी तरीन, ताकतवर तरीन जानवर हाथी, उसके मुकाबले के लिए भेजा गया परिंदों में सबसे कमज़ोर परिंदा। अब मैं थोड़ी सी दिक्कत और मैं अपनी मंजिल पर, बस छोटा सा परिंदा कहते हैं जो मुट्ठी में भी आ जाया करता है। अब इतने बड़े परिंदे की कितनी बड़ी चोंच होगी, इतनी सी चोंच, और उसमें आने वाली कंकरी कितनी बड़ी होगी। खुश तो हम बहुत होते हैं कि अब्रहे को लश्कर ने, को अबाबील ने शिकस्त दे दी कंकरियों से, लेकिन जब चीज़ों को बारीकी से हम तज़ज़िया करते हैं तो लुत्फ आता है जुमलात का। इतनी सी चिड़िया, इतना सा परिंदा, इतनी सी कंकरी, लेकिन मजबूर कर दिया हाथी को फरार करने पर,
ये है ताकते परवरदिगार। परवरदिगार समझा रहा है कि देखो तुम्हारे तरीके कुछ और होते हैं, हमारे तरीके कुछ और होते हैं। तुम जिसे ताकत समझते हो वो ताकत नहीं है, बल्कि ताकत वहां है जहां मेरी मदद और ताबुन है। खबरदार, हरगिज कभी किसी के जाहिरी हैकल को, जिस्म को, वजह को देखकर फैसला न कर लेना। हाथी देखा तो बहुत ताकतवर है, कहां नहीं, जहां अल्लाह की मदद होगी, जहां वो मोनिस होगा, जहां वो ताउन कर रहा होगा, कहा ताकतें वहां होंगी। और दुनिया में एक नहीं बेपनाह मिसालें हैं कि वो बंदा भी तारीख में देखा गया है जो कभी जौ की रोटियां घुटनों के जोर से तोड़कर खा रहा था, लेकिन दो उंगली पर बाबे खैबर को उठा रहा था। परवरदिगार समझा रहा है कि देखो तुम जो समझते हो वहां ताकतें नहीं है, जहां मैं चाहता हूं ताकतें वहां हुआ करती हैं। मर मोहम्मद आले मोहम्मद सलाम। परवरदिगार समझा रहा है कि जाहिरी वजह को देखकर फैसला न कर लेना। आज तक सूरह कौसर को हमने दूसरे तरीके से पढ़ा था, यहाँ से दूसरी इबरतें भी लीजिए। हमें सीखना है हर मरतबा की तलावत से कि देखो जाहिर को देखकर फैसला न कर लेना कि कौन अबतर है और कहाँ कौसर है। ये परवरदिगार फैसला करता है। कहा तुम जाहिर को देखते हो, समझते हो ये बड़ा है तो ये ताकतवर है, ये छोटा है तो ये कमज़ोर है, इसने कीमती लिबास पहना है, अच्छे कपड़े पहने हैं तो ये रईस और अमीर है, इसके लिबास में फ़क्र है, बोसीदा है, गर्द है तो ये फ़कीर है। का खबरदार, लिबास की बोसीदगी से उसके फ़क्र का अंदाज़ा ना लगाना, कभी ना सोचना कि वो फ़कीर है। बस एक जुमला कहकर मैं अपनी मंजिल पर। का खबरदार, लिबास की पोशीदगी देखकर फैसला न करना कि ये फ़कीर है। परवरदिगार वो ज़ात है जिसके काम निराले होते हैं, जिसने फ़कीरों में अपने वलियों को छुपा कर रखा है। दुनिया की तरह काम नहीं होते कि हमने चमक देखी और चल दिए उधर, इसके काम निराले हैं परवरदिगार के। का तुम जिसे नाजुक कहते हो, हम वहीं से ऐसी ताकत का शजरा निकालेंगे कि दुनिया उसकी ताकत के आगे सर झुकाने को मजबूर हो जाएगी। और मैं मुझे मालूम है कि आप मंजिल पर पहुंच गए जहां मैं ले जाना चाह रही थी। ये पूरी तमहीद बांधते हैं बस मैं अपने नुक्ते पर। आज जनाब फातिमा से मंसूब रोज है एक औरत का तस्करा सूरह कौसर के हवाले से। औरत कौन दुनिया में, समाज में जिसे सबसे कमज़ोर कहा गया है, जिसे सबसे कमज़ोर कि यहाँ तक कि उसका नाम ही सिंफ नाजुक रख दिया। नाजुक कहा जाता है औरतों को भाई, औरतें बहुत नाजुक होती हैं, कमज़ोर होती हैं, माशरे में यही है और इसकी वजह से उनको पीछे ढकेल दिया जाता है। अल्लाह समझा रहा है कि देखो कमज़ोर न समझना, ये वो सिंफ है जहाँ अल्लाह खैर ही खैर रख रहा है। रसूल की आगोश में फातिमा को देकर बताया कि देखो अब ज़माने में खैर का जिक्र हो ही नहीं सकता जब तक फातिमा शहज़ादी जहरा सलामुल्लाह अलैहा का तस्करा न हो जाए। तुम ज़ाहिरी वजह को देखकर फैसला न कर लेना कि औरतें कमज़ोर हैं,
मैं उन्हें इतना कवि बना रहा हूँ, मैं उन्हें वो ताकतें दे रहा हूँ कि आइंदा के नस्लों की माशरे की पूरी जिम्मेदारी खवातीन के सुपुर्द कर दी। दुनिया में कोई दिखा दे कि बच्चा बाप के आगोश में रखा जाता हो, बच्चे माँ के आगोश में रखे जाते हैं, औरत के पास परवरदगार ने रखा हो। बहुत बड़ी, जमाने की बहुत बड़ी जिम्मेदारी, बहुत नहीं बल्कि सबसे बड़ी जिम्मेदारी औरतों को दी गई। और दुनिया जो कॉलर खड़ी करती है कि हम मजबूत और औरतें पस्त, मैं बराबरी के लिए नहीं कह रही, मैं सिर्फ बताना चाह रही हूँ कि अपनी जिम्मेदारियों को हमें पहचानना है ताकि हम सीरत फातिमा पे चलकर कनीज फातिमा बन सकें। कि दुनिया में औरतों को बहुत कमज़ोर शुमार किया जाता है, परवरदगार ने लेकिन इनके कंधों पर बहुत बड़ी जिम्मेदारी रख दी तरबियत की, परवरिश की। अगर औलाद की तरबियत अच्छी ना करें, बच्चों की तरबियत अच्छी ना हो, तो मर्द चाहे कितने कवि हो, चाहे कितनी ताकत रखते हो, पूरे तख्ते पलट जाया करते हैं। लेकिन अगर माओ ने बेहतरीन तरबियत की होती है तो बड़ी से बड़ी ताकतों के भी तख्ते पलटने में वक्त नहीं लगता। एक आगोश में 11 मासूम को पालने वाली औरत, और जिसका जिक्र हम पूरे साल किया करते हैं, सबसे ज़्यादा जिक्र करते हैं, जिसका तस्करे को सबसे ज़्यादा याद करते हैं, वो करबला। करबला में क्या था, आइए इस जाविये से करबला को हासिल करें। हज़ारों का लश्कर था एक तरफ, पूरी ताकत थी, हुकूमत थी, आसाइश थी, तवानाई थी, सब कुछ था, और दूसरी तरफ सिर्फ भूख थी, प्यास थी, तंगी थी, फ़क्र फाका था, मुश्किलात थी, मुख्तसर सी गिनती थी। लेकिन 72 कैसे किस आगोश के पाले हुए थे, ये माओं की तरबियत का असर था कि इन 72 की गिनती में 6 महीने का बच्चा भी था, 13 बरस का कमसिन भी था, जो आवाज़ दे रहा था मौत मेरे नज़दीक शहद से ज़्यादा शीरीन है। ये तरबियत का असर नहीं तो क्या था कि 72 की गिनती ने यजीद वक्त फासिक के तख्ते को ऐसा पलटा कि ज़माने के लिए हुसैनी खड़ा हो गया। अब जब जब यजीदियत खड़े होगी तो ये 72 की हुसैन ने आइंदा आने वाली यजीदियत के भी तख्ते को चैलेंज कर दिया। जमाने में जहां जहां हुसैनी होंगे वहां यजीदियत खड़ी नहीं हो सकती। बर मोहम्मद आले मोहम्मद सलाम। तफसील चाहता है और वक्त इजाज़त नहीं देता कलाम को तूल दिया जाए। मुझे आपकी थकन का भी एहसास है, बस मैं समेटते हुए अपनी मंजिल पर हक अदा करना चाहूँगी। औरतों को आज इस चीज़ का शिकवा भी है कि परवरदगार ने उन्हें कमज़ोर बनाया, नाजुक बनाया, मर्द को सरपरस्त बनाया, हाकिम बनाया। मैं बस 2-4 जुमले हैं। कुछ मैदान, कुछ फील्ड ऐसी थी जहाँ मर्द को हाकिम बनाया और कुछ मैदान ऐसे थे जहां औरतों को सरपरस्ती दी। वो अपने मैदान के माहिर हैं, ये अपने मैदान के माहिर हैं। और अगर आप बहक कर उधर जा रहे हैं कि मर्द कवि क्यों, फ़र्क इतना रखा, एक जिस्मानी ताकत ज़्यादा रखी ताकि ये सख्त और मुश्किल कामों को अंजाम दे सके, और एक जिस्म को नाजुक बनाकर रखा ताकि ये नाजुक और नज़ाकती कामों को अंजाम दे सके। हम अपनी फील्ड में माहिर हैं, वो अपनी फील्ड में, क्यों अपना मैदान छोड़कर रोना रो रहे हैं कि हमें परवरदगार ने उस मैदान का सरपरस्त क्यों नहीं बनाया।
जहाँ की जहाँ के लिए हमें भेजा गया, जिस काम का ओहदा हमें दिया गया, जो जिम्मेदारी दी गई, आइए उसे निभाए। मर्द तो नहीं रोते दिखते कि क्यों परवरदगार ने हमें इस फील्ड में माहिर नहीं बनाया, क्यों जन्नत को हमारे कदमों तले नहीं रखा। कितने सारे वाकयात, कितनी सारी मिसालें, कितने सारे अकवाल हैं। कहते हैं मर्द अस दामन जन बे मेराज मीरावद, इमाम खुमैनी का बहुत मशहूर जुमला, कि कोई भी आदमी तरक्की की इंतहा तक, मेराज तक बग़ैर औरत के वसीले से नहीं पहुंच सकता। वो तो नहीं रोते, ये औरतें ही सारा रोना क्यों रो रही हैं कि परवरदगार क्यों? क्योंकि हमने अपनी जिम्मेदारियों को, हमने अपने मैदान को, अपनी फील्ड को पहचाना ही नहीं। और हमारी सबसे बड़ी ताकत, सबसे बड़ी जिम्मेदारी तरबियत औलाद। अगर हमने अपनी नस्लों की बेहतरीन तरबियत कर दी, हम रहे या न रहे, ज़माने में हम रहे या न रहे, लेकिन जब हमारा इमाम वक्त ज़ुहूर करेगा तो उसके लश्कर में हमें भी जगह मिलेगी। नस्लों का संवरने का हुनर परवरदगार ने औरतों के हाथ में रखा, इसको छोड़कर दूसरी तरफ की क्यों फिक्र की जाए? जो मिला है उस पर खुश होइए और उसकी सरपरस्ती को कबूल करके अपने आइंदा आने वाली नस्लों की, अपने औलाद की, अपने घर में छोटे बच्चों की बेहतरीन तरबियत की जाए। ऐसी तरबियत की जाए कि हमारे इमाम वक्त के ज़ुहूर के लिए एक ज़मीना फराहम हो सके। हम ना इंतज़ार करें मौला बहुत वक्त हो गया आ जाइए, ये इंतज़ार की घड़ियाँ इसलिए तवील होती जा रही हैं क्योंकि हम अपनी जिम्मेदारियों को महसूस नहीं कर पा रहे हैं। कि दूसरे को नहीं देखना हमें कि कौन क्या कर रहा है, किसने अपनी औलाद को क्या सिखाया, फ़लाँ ने मौलाना ने क्या सिखाया, फ़लाँ मुज्तहिद ने सिखाया, नहीं। हमें अपनी जिम्मेदारी से मतलब है कि हम अपने आइंदा आने वाली नस्लों को, अपनी औलादों को, अपने घर के छोटे बच्चों को क्या सिखा रहे हैं। अगर हमें नई मोहलत मिल रही है तो क्या हमारे बच्चों की ऐसी तरबियत हो रही है कि वो इमाम के लश्कर में शामिल हो सके? ये हर औरत का वजीफा और जिम्मेदारी है जिसे हमें पहचानना है। और अगर इसे हमने पहचान लिया तो मुतमईन रहिए फ़र्श पर हैं। और बस आखिरी जुमले मैंने तमाम की अपनी मंजिल पर, फ़र्श अज़ाए फ़ातिमिया पर हैं। मुतमईन रहिएगा कि अगर इस ज़िम्मेदारी को हमने पहचान लिया और उस पर अमल कर लिया तो रोज़े महशर शहज़ादी की चादर तले हतमन जगह नसीब होगी। और हम सब की तमन्ना यही है कि महशर के मैदान में, जन्नत में हमें शहज़ादी का पड़ोस नसीब हो सके इंशाअल्लाह। परवरदगार इस फ़र्श के सदक़े से, इन मजलिसों के सदक़े से, इन अय्याम की बरकतों से परवरदगार हमें शहज़ादी के चादर तले जगह नसीब फरमाए। और तमाम मोमिनीन मोमिनात, तमाम अज़ादार घराने मजलिस में आने वाले हर अज़ादार की तमाम दीनी दुनियावी मुश्किलात को परवरदगार शहज़ादी कौनैन के वसीले से आसान फरमाए। और मैं अपनी मंजिल पर, वक्त नहीं इजाज़त देता क्योंकि लम्हात बहुत सख्त हैं। आज की तारीख शहादत मासूम कौनैन की है। उस्ताद मोहतरम से मैंने सुना कि आज की तारीख को कहते हैं रोज़े आशूर से कम ना समझिएगा। जैसे आशूर का रोज़, अशरे का रोज़ हम गुजारते हैं, का इस तरह गुजारिएगा। आलमीन की माँ की शहादत का रोज़ है। थोड़ी सी सिफारिश है, आप सुबह से मजली से कर रहे हैं मुझे मालूम है, लेकिन माँ फातिमा की मजलिसें हैं, शहज़ादी की चाहने वाली मौजूद है, मुझे रुलाने के लिए मसाइब पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, नाम फातिमा ही काफ़ी है। लेकिन सिर्फ इतनी सी सिफारिश और मुश्तहदीन से सुना हुआ जुमला कि जब शहज़ादी कौनैन पर गिरिया करिए गया तो इस तरह कि जैसे कोई बेटी अपनी माँ पर रोती है। हम सब की माँ है फातिमा। खुदा किसी बेटी को ये दिल ना दिखाए जो ज़ैनब को सुन में देखा। खुदा आपको किसी गम में ना रुलाए सिवाय गम अहले हाल। कौन फातिमा जिसकी मुसीबत पर रोने के लिए एक जुमला ही काफ़ी है कि जिसका कुल सन 18 बरस। हमारे यहाँ 18 बरस वाले तो बच्चे शुमार किए जाते हैं। हमने देखा है क्या कभी कि किसी 18 बरस वाले के बाल सफ़ेद हो गए हो, कमर झुक गई हो, असे का सहारा लेकर चल रही हो,
लेकिन रहमतुल लिल आलमीन के बेटी, जहाँ सितारे सजदा करते थे, जहाँ खातमुल मुरसलीन ताजीम किया करते थे, आज उस पर कैसा वक्त है कि पैरों में वरम है, कमर झुकी हुई है, पसलियाँ टूटी हुई है, ऐसे का सहारा लेकर चल रही है। हमारा सबका अकीदा है कि जब हम फर्श बिछाते हैं तो उस मजलिस में सबसे पहले माँ फातिमा आती हैं, वो माँ जिसकी पसलियाँ टूटी है अपने शिकस्ता पहलू को संभाले, बहुत उम्मीद से आती कि मेरे लाल की गुरबत पे रोने वाले आए हैं। खुदा आपके आगोश के पालों को सलामत रखे, किसी माँ को ये दिन ना दिखाए। पुरसा लेने सबसे पहले माँ फातिमा आती हैं, लेकिन जिस मजलिस में खुद माँ फातिमा का तस्करा हो रहा हो, वहाँ किसे हमें पुरसा देना है। तो मेरा दिल कहता है इस मजलिस में पुरसा लेने वालों में सबसे पहले मरकज छोड़कर करबला से बालों को बिखराए हुसैन खुद आते होंगे कि आज मेरी अम्मा के मातमदार आए हैं। आज बकिया में की ज़मीन में भी सलसला होगा, रसूल ने भी कब्र को छोड़ा होगा, नजफ से अली भी आए होंगे, करबला से हुसैन आए होंगे, बकिया से हसन आए होंगे, शाम से ज़ैनब आई होंगी कि आज मेरी अम्मा के पहलू पर रोने वाले आए हैं, उस पर गिरिया करने वाले आए हैं कि जिसका जनाजा रखा था और बच्चे दिल खोल कर आंसू नहीं बहा पाए। खुदा आपको किसी गम में ना रुलाए, सिवाय गम में ले आ रहा हूँ। दिल खोल कर पुरसा दीजिएगा इस तरह के हक अदा हो जाए, ये सोच कर कि उस पर हमें गिरिया करना है कि जिसकी पसलियाँ टूटी थी और जिसका जनाजा शब की तारीकी में मुख्तसर से लोगों के कंधों पर उठ कर गया है। खुदा आपको किसी गम में ना रुलाए, सिवाय गम अहले हरम। बस दो चार जुमले और मैंने मजलिस तमाम कर दी। छोटे छोटे बच्चों को माँ फातिमा के फर्जंदों को पुरसा देना है। कौन फातिमा के बहुत आसानी से हम तारीख में पढ़ते हैं सुनते हैं कि जहरा पर जलता हुआ दरवाज़ा गिराया गया। कभी हमने तसव्वुर किया कि दरवाज़ा कब गिरा, कैसे गिरा? मैंने भी बचपन से बहुत हमेशा यही सुना कि माँ फातिमा के ऊपर जलता हुआ दरवाज़ा, आज की तरह दरवाजे नहीं थे, तसव्वुर कीजिए कि पहले के दरवाजे लईम शईम दरवाजे, कहते मीख दर दरवाजे की कीलें पेवस्त हुई, आज की तरह की कीलें नहीं, कहते हैं इतनी बड़ी और इतनी मोटी कीलें पहलू जहरा में पेवस्त हुई। मैंने बहुत आसानी से कहा नहीं तसव्वुर किया, हमने अगर समझा होता तो हमारी चीखें बुलंद हो गई होती। बचपन से हमेशा सुना और पढ़ा भी, लेकिन लगता था कि ये वाकया जब दरे जहरा जलाया गया होगा तो रसूल की वफ़ात के बहुत दिन बाद ये हुआ होगा, क्योंकि रसूल की बेटी है, रसूल खुद ताज़ीम करते हैं, मुसलमान इतना तो लिहाज रखते ही होंगे। लेकिन नहीं, जब तारीख में पढ़ा तो दिल लरज गया। बयान करने से कासिर हूँ लेकिन बस इशारा करके मजलिस तमाम करना है। कहते हैं रसूल की वफात के बहुत दिन नहीं गुजरे थे, रसूल की वफात का तीसरा रोज था। हमारे यहाँ दस्तूर है कि जब हमारे घरों में कोई इंतकाल कर जाता है तो उस घर में कम से कम 3 दिन चूल्हा नहीं जलता, खाना नहीं पकाया जाता। पास पड़ोसी रिश्तेदार दोस्त अहबाब आबोदाने का इंतजाम करते हैं, क्योंकि अभी दाग है, झेला है, ताज़ा ताज़ा गम है। अरब का भी दस्तूर था, 3 दिन तक घर में चूल्हा नहीं जलता था, बस चाहने वाले मौजूद हैं, शहजादी के मानने वाले कनीज़े मौजूद हैं, दिल थामिएगा मैं मजलिस तमाम कर देनी है। तारीख में मिलता है रसूल की वफात का तीसरा रोज था और तरह जहरा में आग लगाई जा रही थी, मदीने वालों ने जहरा के घर से धुआं उड़ता हुआ देखा, आपस में चीमी गोइयां सरगोशियां होना शुरू हुई कि अरे अभी तो यतीम हुई थी, 3 दिन भी मुकम्मल नहीं हुए और जहरा के घर में चूल्हा जल गया। अहले मदीने को खबर नहीं थी ये चूल्हे का धुआं नहीं था बल्कि दर जहरा जल रहा था। फातिमा आवाज दे रही थी सुबत अलैया मसाए बुल्ला सुबत अलैया में सर ना ले लिया,
बस मैंने तमाम कर दी मजलिस। लेकिन रावी लिखता है दरवाजा गिरा पसलियां टूटी, बहुत दर्द है पसलियां टूटने का, बहुत दर्द है। कहते हैं कि जिस दिन से पसलियां टूटी थी ऐसा दर्द था माँ फातिमा के कि हाथ पहलू से जुदा नहीं हो पाता था, हाथ पहलू से जुदा नहीं हो पाता था, इतना शदीद दर्द था। यहाँ तक के रावी लिखता है तस्बीह के दाने भी शुमार करना मुश्किल हो जाता था, तस्बीह उठाने की भी सलाहियत हाथ में नहीं रह गई थी, इतना शदीद दर्द था। बस चाहने वाली मौजूद हैं, औलाद वाली माएँ भी मौजूद हैं। आखिरी जुमला, मैंने मजलिस तमाम कर दी। उस माँ की मजलिस है कि जो अपने लाल को बहुत चाहती है। दुनिया में हर माँ को अपनी औलाद से बहुत लगाव होता है, लेकिन ऐसी मोहब्बत नहीं दिखती। सलाम हो इस माँ की ममता पर कि तारीख में मिलता है कि जब से पसलियां टूटी थी और शहादत फातिमा तक फातिमा का हाथ पहलू से हटा नहीं है, पहलू से जुदा नहीं हुआ है। लेकिन रावी लिखता है जब फातिमा का जनाजा सहने खाना में ला के रखा गया, अबुल हसन ने आवाज़ दी है बच्चों आओ माँ का आखिरी दीदार कर लो, खुदा किसी औलाद को ये दिन ना दिखाए। रावी लिखता है सब माँ के करीब पहुँचे सिवाए शहजादा हुसैन। हुसैन ने अपनी मंजिल पर खड़े होकर हाथों को उठाया, आवाज़ दी अम्मा आज से पहले ऐसा नहीं हुआ कि तेरा लाल हुसैन आया हो और तूने आगोश ना फैलाई हो। हाथों को उठाया, आंखों से आंसू रवा हुए, ए अम्मा तेरा हुसैन गरीब हो गया, ए अम्मा तेरा हुसैन यतीम हो गया। बस तमाम कर दी मैंने मजलिस। कहा ये जुमले सुनना था, आंख से एक आंसू का कतरा गिरना था, वो हाथ जो पसलियां टूटने के बाद से जुदा नहीं हुआ था। रावी लिखता है हुसैन की आंख से आंसू का टपकना था कि बंदे कफन तोड़े, हाथों को उठाकर आवाज दी आ मेरे लाल हुसैन, आ माँ के गले लग जा, मैं दस्ते अदब जोड़ूंगी ए शहजादी, अभी तो हाथ जुदा नहीं हो रहा था, आपसे हुसैन का रोना न देखा गया। ए शहजादी उस वक्त क्या करिएगा जब जमीने करबल में जलजला होगा, हुसैन नरगए आदम में तन्हा होगा, सूखी रगों पर कुंद खंजर होगा, मुनादी नदा दे रहा होगा कतल अल हुसैनो बे करबला, सुबह अल हुसैनो बे करबला। जब नई माँ आवाज दे मैं बालों को बिखराए बैन करूंगी, ए दश्ते करबला मेरा बच्चा है बेखता, ए अर्ज नैना। سيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون إنا لله وإنا إليه راجعون سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين إلهي بحق زهرة وأبيها وبعلها وبنيها إلهي بحق من نجاك وبحق من دعاك في البر والبحر تفضل لفقراء المؤمنين المؤمنات بالغناء والثروة ولمرضى المؤمنين المؤمنات بالشفاء والصحة ولأحياء المؤمنين المؤمنات باللطف والكرامة ولأموات المؤمنين المؤمنات بالمغفرة والرحمة ولغرباء المؤمنين المؤمنات برد ولاتانهم سالمين غانمين اللهم ارزقنا حج بيتك الحرام وزيارة قبر نبيك وزيارة قبور المعصومين وزيارة قبر الحسين وفي الآخرة شفاعة الحسين وفي الآخرة شفاعة الحسين اللهم اجل لوليك الفرج اللهم اجل لوليك الفرج اللهم اجل لوليك الفرج مع تبارك